अगर आपके पास है बोनलेस चिकन तो आज डिनर में बनाते हैं काली मिर्च मलाई चिकन। सिर्फ 10 मिनट में ये बन जाता है और इतना टेस्टी ये लगता है कि आप के हाथों से बना हुआ ये कोई भी खाने के बाद ये नहीं कहेगा कि आपने ये बाजार से नहीं मंगाया है। तो करना कुछ नहीं है, सिर्फ चिकन लेंगे हम यहाँ पर और चिकन को ऑयल के अंदर अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे और उसके बाद थोड़े से बेसिक मसाले जो सारे इंग्रेडिएंट आपको मिल जाएंगे कैप्शन में, तो आप वहां से देखकर बड़ी आसानी से बना सकते हैं। अच्छी तरह से मसालों को साथ इसको भून लिया है, फिर डालिए इसमें दही और क्रीम और दोनों को डालकर अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट के लिए हमने इसे पका लिया है। तो बन गया बढ़िया सा तैयार हमारा चिकन। जरूर ट्राई करें, खाए पिए मौज करें।